दोस्तों, आपके फ़ोन के स्पीकर में साउंड कम सुनाई देता है। आप चाहते हो कि उस साउंड को बढ़ाना यानी इंक्रीज करना, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखना। इस वीडियो के अंदर ऐसे दो तरीका बताने वाला हूँ जिसको आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर लेते हो तो मैं गारंटी लेता हूँ आप पहले जैसे मोबाइल खरीदने के टाइम जैसे साउंड आ रहा था उससे भी 3 गुना ज़्यादा साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, बिना टाइम का वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों, बिना टाइम का वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, फ़ोन की स्पीकर का साउंड सुनाई नहीं ठीक से सुनाई नहीं दे रहा है, उसके लिए कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए हम फ़ोन की सेटिंग को ओपन करेंगे। तो आप फ़ोन की सेटिंग को ओपन करते हैं। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर बहुत सा ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा एडिशनल सेटिंग। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर एडिशनल सेटिंग यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपको नहीं आ रहा है तो यहाँ सर्च बार में टाइप कर सकते हैं। हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं एडिशनल सेटिंग। यहाँ पर देखिए आ चुकी है, तो हम एडिशनल सेटिंग को ओपन करते हैं। एडिशनल सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर कहीं पर भी साउंड का ऑप्शन दिया गया नहीं है, तो हम यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा एसेसरी का। तो एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन आएगा तो हम एक्सेसिबिलिटी के ऊपर क्लिक करेंगे। एक्सेसिबिलिटी के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा मून एंड ऑडियो। तो हम मून और ऑडियो को यहाँ डिसेबल है तो हम इसको इनेबल कर लेते हैं। इनेबल करने के बाद यहाँ से बैक होंगे। बैक होने के बाद यहाँ थोड़ा पूरा बैक हो लेते हैं। बैक होने के बाद यहाँ से थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर ऑडियो का ऑप्शन आएगा। देखिए यहाँ पर ऑडियो लिखोगे, साउंड नहीं ऑडियो लिखने के बाद साउंड मोड का ऑप्शन आता है। तो हम साउंड मोड पर यहाँ से हम चेक कर लेते हैं साउंड क्लियर आता है कि नहीं आता। तो यहाँ से हम चेक कर लेते साउंड क्लियर आ रहा है तो हम यहाँ से बैक हो सकते हैं। नहीं तो नहीं हो रहा है तो हम फिर से एडिशनल सेटिंग पर जाएंगे। एडिशनल सेटिंग आ गए। एडिशनल सेटिंग आने के बाद एक्सेसिबिलिटी के ऊपर जाएंगे। एक्सेसिबिलिटी के ऊपर जाने के बाद यहाँ पर जो यहाँ कैप्शन दिया गया है, देखिए जो ये ऊपर में स्पीकर का ऑप्शन दिया गया है, इसको हम इनेबल कर देंगे। इनेबल करने के बाद ऑटोमेटिकली आपका स्पीकर का जो वॉल्यूम है उससे 3 गुना ज़्यादा वॉल्यूम देना स्टार्ट हो जाएगा। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और कमेंट में वीडियो अच्छी लगे तो नाइस की बेस्ट लेकर आप बता सकते हैं।